दुनिया कहती है जो रोता है वो कमजोर होता है, लेकिन हकीकत ये है कि रोता वही है जिसमें फीलिंग्स बची होती हैं। जो कुछ महसूस नहीं करता वो मजबूत नहीं, बस खाली हो चुका होता है। कमजोर वो नहीं जो टूटता है, कमजोर वो है जो जुड़ नहीं पाता। अगर तुम भी ऐसे दौर से गुजरे हो तो ये वीडियो अपने किसी खास के साथ जरूर शेयर करना और खुद को कभी कमजोर मत समझना। तुम्हारी मुसीबतों का 90% से ज्यादा हल सिर्फ एक ही चीज है और वो है पैसा।